based on Indian economy we have revised, we are going to do money and credit. So in money and credit, so the first thing which comes to our mind is money. Clear? What do you understand by money? Yes. Very general terms, yes. Anything that can be used as a medium of exchange to buy things. Yes. As a medium of exchange. And when we start discussing about what is medium of exchange, clear? It means something which helps us to buy and sell goods and services. And before currency was invented, the very first example in your book is given of barter system. And we know that barter system was exchange of goods. But in this, the most important factor was that the goods which one person had to sell, the other should have the requirement. Then only the barter system can be successful. अगर जो किसी ने मेरे को बेचना है मुझे उसकी जरूरत हो और जो मैंने उसको देना है दूसरे को उसकी जरूरत हो. So what do we call this? Double coincidence of wants. Wants means our requirement. So what was the biggest problem in double coincidence of wants? That we had to look for a person who had the same requirement as ours. Means कि जो उससे मैंने लेना है या जो मैंने बेचना है वो हमें एक दूसरे को उसकी जरूरत हो. So slowly over the years to come over this problem, currency was invented. Clear? And we know various forms of currency. You have read in history also. You have read about Muhammad bin Tughlaq. You remember in 7th standard, you read about that, what kind of planning he did about currency, token currency, yaad hai na? Aapne uske baare mein padha tha, Maharaja Ranjit Singh also had a currency of his kingdom. So similarly, slowly, a convenient form of exchange was developed and it was made of different metals. Now, we have, in what form? We have it in the forms of paper and coins as well. Clear? And this currency is authorized by the government of the country. Then only it has value. Otherwise it is just a paper. You remember demonetization? Yes. At the time of demonetization, what happened? Yes? What happened during demonetization? In detail, I am not asking, in general. What happened suddenly? 500,000 rupees notes were not in. Old notes were. Yes. Notes having denomination 500 and 1000 were declared as invalid by the government. As a result, what happened? That people were given a time period in which they had to deposit the old currency in the bank. Now, why that will become a rough paper? Currency in the... Because government stopped authorizing that as the currency of the country. And now why 2000 rupees is there applicable? Because it is authorized by the government now. So I think so in general it should be very clear to you that it is authorized by the government and issued by the RBI, Reserve Bank of India. It is issued by the RBI. Clear? The currency. If you have a currency note, anyone? Do you have in your pocket? Take out. Yes, yes. Whichever currency note you have, take out. Yes. See on this, it is written, if you read it, yes, if you read, it is written that Reserve Bank of India, Reserve Bank of India likha hua hai na, and I promise to pay the bearer a sum of rupees 10, and it is the signature of the governor of the Reserve Bank of India. Clear? And it means that
by the Reserve Bank. Clear? So on every note, currency note, you will find this written. Is it clear? Next, we have deposits in the bank. Main thing is, here what we are reading? Money and credit. You already know what is credit. Credit is the amount which we have taken from someone in the form of loan. Clear? So deposit in the bank. Deposit in the bank, one is deposit and other is withdrawal. दो चीजें हैं. हम बैंक में क्या डिपॉजिट कराते हैं, कौन सा कैश डिपॉजिट कराते हैं, विच इज एज सरप्लस विद अस. कहीं ना कहीं जो कैश हमारे पास सरप्लस है. सरप्लस का मतलब होता है कि सपोज आई हैव अर्न अ मनी बिसाइड्स फुलफिलिंग माई बेसिक नेसेसिटीज, जितना मुझे चाहिए. सपोज आउट ऑफ 70,000 आई एम अर्निंग, आई एम स्पेंडिंग 40,000-50,000 रुपीज ऑन द इन अ मंथ ऑन द वेरियस नेसेसिटीज टू पे द बिल्स, कार फ्यूल, दिस एंड दैट, ऑल अदर थिंग्स विच वी डू बजटिंग करते हैं. सो अकॉर्डिंग टू दैट आई हैव 20,000 एज सरप्लस मनी. क्लियर? व्हाट डू? आई डिपॉजिट इन द बैंक. वी हैव अ रेकरिंग अकाउंट इन द बैंक. क्लियर? है किसी का बैंक अकाउंट है आपका? स्टूडेंट्स, यू हैव अकाउंट इन द बैंक? यस और नो? यस. ऑल राइट. सो डू यू डिपॉजिट मनी इन दैट बैंक अकाउंट? नो? यस. समटाइम्स योर पेरेंट्स माइट बी गिविंग और दे माइट बी डिपॉजिटिंग ऑन योर बिहाफ. सो दैट्स अ रेकरिंग अकाउंट. क्लियर? टू काइंड्स ऑफ डिपॉजिट्स आर देयर. एक क्या होता है? फिक्स्ड डिपॉजिट, राइट? एंड ये जो हमारी अमाउंट होती है, इसको हम एज एंड व्हेन रिक्वायर बैंक से विड्रॉ कर सकते हैं. वी कैन विड्रॉ फ्रॉम द बैंक. इन सिंपल टर्म्स आई एम टेलिंग यू. नाउ ये जो हमारा रेकरिंग अकाउंट होता है, इस पे सपोज द बैंक इज गिविंग अस 1% इंटरेस्ट इन द ईयर. बहुत कम इंटरेस्ट मिलता है, जस्ट सपोजिंग. क्लियर? एंड ऑन फिक्स्ड डिपॉजिट, सपोज आई एम पुटिंग मनी, आई हैव मोर देन सरप्लस मनी विद मी. 20,000 मैंने बताया था ना. सपोज आई हैव 1,00,000 मोर विद मी, ठीक है? वो उसकी मुझे करंट रिक्वायरमेंट नहीं है. व्हाट विल आई डू? आई पुट इट इन फिक्स्ड डिपॉजिट. सपोज इसका नाम ही फिक्स्ड डिपॉजिट है, तो हम क्या करते हैं, 1 ईयर के लिए, 2 ईयर के लिए, या 3 ईयर के लिए, या 5 ईयर्स के लिए. आई पुट दैट 1,00,000 मनी कि 1,00,000 रुपया मैंने फिक्स डिपॉजिट में करवा दिया. इस पे हमें ज्यादा इंटरेस्ट मिलता है, सपोज 6%. आगे 9% तक भी मिलता था, अब कम हो गया फिक्स डिपॉजिट पे इंटरेस्ट बाय द बैंक, राइट? अब बैंक को क्या करते हैं, बैंक के पास देयर आर लैक्स ऑफ पीपल हु हैव अकाउंट इन द बैंक, राइट? एंड बैंक कौन सी एक्टिविटी कर रहा है? लोन दे रही. बैंक हमें लोन दे रहा है, ठीक है? बैंक कौन सा पैसा यूज करता है? जो हमने ही डिपॉजिट करवाया होता है. कैसे? बिकॉज बैंक, सारे जो बैंक के अकाउंट होल्डर्स होते हैं, उनकी हिस्ट्री से उसको पता लग जाता है कि एक दिन में, 2 दिन में जो विड्रॉल की हिस्ट्री और डिपॉजिटिंग की हिस्ट्री क्या है हमारे पास बैंक में. जैसे हमें पता लग जाता है ना क्लास में देख के कि कौन से बच्चे हैं जो रेगुलरली आ रहे हैं, कौन से बच्चे हैं जो नहीं आ रहे हैं. वी कैन मेक अ स्टैंडर्ड जजमेंट अबाउट देम. इसी तरह बैंक को जजमेंट हो जाती है. एंड व्हाट डू दे डू? दे कीप अ सर्टेन अमाउंट विच दे नो दैट दे आर रिक्वायर्ड. कभी भी लोग आके ले सकते हैं, अपना पैसा निकाल सकते हैं. क्लियर? एंड रेस्ट ऑफ द मनी डिपॉजिट जो उसके पास होते हैं, बैंक यूजेस दैट मनी टू एडवांस लोन्स टू द पीपल. क्लियर? और लोन पे जो बैंक है हमारे से ज्यादा परसेंटेज का इंटरेस्ट लेता है, डिपेंडिंग हमने कितना लोन लिया. मैथ्स में सम्स करते हो ना, ये वाले सम्स, दैट परसेंटेज, अमाउंट, ईयर, इंटरेस्ट, तो ये इतना है, टोटल अमाउंट क्या बनेगी, कब हमने उसको बैंक कैसे वापस करने का, टोटल अमाउंट कितनी वापस करनी है, करते हो ना मैथ्स में, ठीक है? अब बैंक हमें जो इंटरेस्ट
देता है वो कम है, क्लियर, बट जो हमारे से लेता है वो ज्यादा है. सपोज इट इज 5% ऑन द लोन एंड ओनली 1% विच द बैंक इज गिविंग अस ऑन द अमाउंट विच वी हैव डिपॉजिटेड, तो बैलेंस कितना आ गया 4%, 4% आ गया ना बैलेंस. तो ये भी क्या है, ये बैंक की इनकम है, राइट, एंड दिस मनी इज ऑल्सो यूज बाय द बैंक टू अगेन फर्दर टू गिव फर्दर लोन्स. तो यही जो पैसा है ये हमारा सर्कुलेट होता रहता है इन द बैंक, क्लियर. ये फिक्स डिपॉजिट का क्या होता है, हम एक फिक्स पीरियड के लिए करवाते हैं, इंटरेस्ट हमें मिलता है, बट बिफोर टाइम पीरियड अगर हम विड्रॉ करवाते हैं तो हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट रिड्यूस हो जाता है उसमें, सपोज इन केस एनीवन हैज इमरजेंसी. तो ये इन जनरल एक हमारा जो है बैंक, यू कैन सी इट इज गिवन. मूव टू पेज नंबर 42, सी ऑन पेज नंबर 42, सी दे हैव गिवन पीपल मेक डिपॉजिट, ये नीचे फिगर बनी हुई है ना, देन पीपल टेक लोन, देन पीपल रिपे लोन विथ इंटरेस्ट, ऑलराइट, एंड पीपल मेक विड्रॉल एंड गेट रिजल्ट. उसमें सॉरी इंटरेस्ट किस पे मिलता है, जो उन्होंने डिपॉजिटर्स होती हैं, और एक हमारे पास बोरोवर्स हो गए जो बोरो करते हैं मनी, दैट विल कम अंडर द लोन एक्टिविटीज ऑफ द बैंक. नाउ नेक्स्ट इज टू डिफरेंट क्रेडिट सिचुएशन. सिचुएशन इज वी हैव डिस्कस्ड एनी नंबर ऑफ टाइम्स दैट वी टेक, हमने पहले फार्मर्स की उसमें भी बात की थी कि व्हाट हैपेंस दैट हाउ अ पर्सन फॉल्स इनटू अ डेट ट्रैप, क्लियर, हाउ अ पर्सन फॉल्स इनटू डेट ट्रैप, हाउ, बिकॉज सपोज अ पर्सन हैज टेकन लोन टू डू सम बिजनेस, और एज वी हैव रेड सो मेनी टाइम्स इन ज्योग्राफी इन 9th स्टैंडर्ड ऑल्सो यू हैव रेड दैट जनरली द स्मॉल फार्मर्स दे टेक लोन फॉर द एग्रीकल्चरल पर्पजेज ऑल्सो, एंड एज अ रिजल्ट वॉट हैपन्स दैट इफ दे आर नॉट एबल टू रीपे द लोन इन टाइम दैट कीप्स ऑन पाइलिंग अप, वो पाइल अप होता रहता है, एंड एज अ रिजल्ट द पर्सन फॉल्स इन टू अ डेड ट्रैप. तो ये टू डिफरेंट सिचुएशंस क्या है, एक तो इट इज अ गुड लोन जहां पर आपने लोन लिया, आपको बिजनेस आपने किया, आपको उसमें फायदा हुआ, आपने अपना प्रॉफिट भी रखा, और बैंक से जो हमने पैसे लिए थे विद इंटरेस्ट हमने वो भी रिटर्न कर दिए, क्लियर. एंड द सेकेंड सिचुएशन इज एज वी हैव गिवन द एग्जाम्पल स्वप्नास प्रॉब्लम, कि इसने लोन लिया था बट वॉट हैपन्ड मिडवे जो था इसके क्रॉप्स फेलियर, हमने कितनी बार किया है कि वी हैव स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स हु आर डिपेंडेंट ऑन नेचर फॉर ग्रोइंग द क्रॉप्स, और नेचर की जरा भी थोड़ा सा होने से क्या हो जाता है, द आउटपुट वेरीज. तो अगर वो खराब हो जाता है तो उनको क्या करना पड़ता है, फर्दर लोन लेना पड़ता है अपना पिछला लोन क्लियर करने के लिए, एंड एज अ रिजल्ट वो एक से दूसरे, दूसरे से तीसरे लोन में फंसते रहते हैं, एंड दे फॉल इनटू अ डेट ट्रैप, एंड देयरफॉर जो हमारे क्रेडिट टर्म्स हैं, जो हमारा मेथड ऑफ क्रेडिट देने का है, दैट हैज टू बी वेरी गुड, सो दैट वी विल स्टडी अंडर द फॉर्मल सेक्टर ऑफ क्रेडिट एंड इनफॉर्मल सोर्सेज ऑफ क्रेडिट. ऑल फॉर्मल सेक्टर क्रेडिट जो है ऑर्गेनाइजेशन इंस्टीट्यूशंस आर अंडर द सुपरविजन ऑफ आरबीआई, क्लियर, एंड इनफॉर्मल सेक्टर्स दोज, जैसे हमने कितनी बार पढ़ा है कि लैंडलॉर्ड से दे हैव टू टेक मनी फ्रॉम द लैंडलॉर्ड, राइट, रिलेटिव्स हैं या अनऑथराइज्ड पर्संस हैं, क्लियर, तो वो क्या हो जाते हैं इनफॉर्मल. इनफॉर्मल इज नॉट सुपरवाइज्ड बाय द आरबीआई, इट्स नॉट सुपरवाइज्ड, एज अ रिजल्ट द रेट ऑफ इंटरेस्ट इज मच हायर, एंड जनरली Why? What happens? जो informal sector है वो क्यों flourish करता है, क्यों, क्योंकि formal sector से loan लेने के लिए there is lot of paperwork, clear? And we have to give a collateral to the bank. That is the security. Suppose I have to take a loan from the bank of rupees 5 lakh, तो मुझे अपनी कम से कम 6 लाख की property जो है bank को pledge करनी पड़ती है.
Because in case I don't repay the loan, or there are the situation that the bank does not get from any client, so the bank has the authority to sell the property to regain its loss and the money which it had given to the client, borrowed. ठीक है, तो इसलिए हमें जो collateral होता है वो compulsory होता है. अब हम informal sector में क्या होता है, हमें ऐसा कुछ नहीं करना पड़ता. And bank does not give loan for everything. अब suppose कोई poor family है, उनके जो earning है ना, उसका accident हो गया, death हो गई, कोई लड़की की marriage है, for any other situation they have to borrow money. तो they can't come to the bank because bank does not have any facility to give loans for such things. ठीक है, तो उनके पास फर्स्ट जिसके काम करते हो, so many times you might have seen the domestic helps who are working in your homes, they might have asked your parents also to lend them money, isn't it? Maybe sometimes the amount is small, sometimes the amount is big also, and we give. Of course, we don't take such high interest, but some people are there that they take high rate of interest, and as a result, there are more chances that those persons who are borrowing from the informal sector will fall into a debt trap. So what we need to do is that we need to provide, increase the facility of common sector loans. We need to expand that so that more and more people can avail that facility. And next is self-help groups for the poor, SHGs. While we were doing these, I had given you the example of Uma Devi of Rajasthan. Tab maine aapko samjhaya tha, that lady had come on KBC also. She was invited on KBC also, that how a lady who has no education, but due to certain circumstances in her life, she started working from home. Slowly she involved other ladies also. They pulled in some money, and on with that money they started a business, and now she has nearly 2000 ladies working with her. So self-help groups are generally those groups which are formed by a local, in a local region, generally of women, but of course men are also there. What do they do? Because I gave you the example, for people it doesn't become approachable for them to go to the bank for the loan. So what do? They help that person to take loan. Jab ek SDH ki achhi reputation ban jati hai, so then they can approach the bank also for the loan. Otherwise, जो वो सेविंग्स पुलिंग करते हैं वहां से अगर किसी मेंबर को जरूरत होती है तो वो उसको मनी लोन पे दे देते हैं ऑन वेरी लेस इंटरेस्ट. इंटरेस्ट वो भी लेते हैं पर बहुत थोड़ा लेते हैं, जस्ट सो दैट कि जिस पर्सन को दिया है उसको उसकी वैल्यू हो कि ही हैज टू रिटर्न द मनी. एंड दिस वे दे हैव मैनेज्ड वेरी नाइसली. सो नाउ वी हैव SHGs, ये जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स है ऑल ओवर इंडिया. And they are running very successfully, especially in the rural areas. Rural areas में ये बहुत successfully run कर रहे हैं. And they are large groups. At that time, I have given you so many examples. In Punjab also, there are groups which are encouraging the women to participate. जैसे ये फुलकारी का काम होता है, handicrafts का ये जो काम होते हैं, तो इसका भी एक बहुत अच्छा SGH group हमारे पंजाब में भी है. So Pulkari is just one of the examples. There are many such groups. So SGHs, they have decreased the burden which was on the poor. अब सिर्फ आपको छोटी छोटा पूलिंग करता है, जितना आप 500 दे सकते हो, 1000 दे सकते हो, और अगर सपोज करो 20 मेंबर्स हैं, तो अगर किसी को जरूरत है पैसे की तो वो दे कैन वेरी इजिली. और ये सारा ग्रुप मिलके एक कॉलेक्ट्रल भी दे देता है, और बैंक में जो इनका लीडर होता है, सो दे कैन ऑल्सो take loan from the bank on their behalf and help the poor people.